हेलो बच्चों, कैसे हैं आप। स्वागत है आपका मेरे चैनल किड्स लर्निंग में। आज हम साउंड ऑफ ए पढ़ना और लिखना सीखेंगे, जिस वर्ड के बीच में ए आता है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड बड़ा रखेंगे, BAT बैट, CAT कैट, RAT रैट, HAT हैट, MAT मैट, FAT फैट, FAN फैन, MAN मैन, VAN वैन, CAP कैप, TAP टैप, MAP मैप। एक बार रिवाइज कर लेंगे। BAT बैट, CAT कैट, RAT रैट, HAT हैट, MAT मैट, FAT फैट, FAN फैन, MAN मैन, VAN वैन, CAP कैप, TAP टैप, MAP मैप। ठीक है बच्चों, तो इसके आगे का हम अगली वीडियो में करेंगे। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।